बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, आज मैं आपको एक दिलचस्प वीडियो दिखाने लगा हूँ। ये परिंदों का शोर आपको महसूस हो रहा होगा। ये परिंदे जो चीख पुकार कर रहे हैं, ये मैंने तलाश किया है कि ये क्यों शोर कर रहे हैं। इनके घोंसलों पे एक बिल्ली ने अटैक किया है और ये उस वजह से शोर कर रहे हैं। अभी मेरे आने से इनका शोर कम हो गया है। अपने घोंसलों, अपने अंडों की हिफाजत के लिए ये परिंदे किस कदर मज़ामत करते हैं, ये आपको नज़र आएगा। क्योंकि जो इनका ख़तरा था बिल्ली का, वो तो भाग गई है, लेकिन उनका खौफ व हरास और गुस्सा अब भी बरकरार है। परिंदे मज़ामत पूरी करते हैं अपने अंडों की, अपने घोंसलों की, अपने बच्चों की हिफाजत के लिए। इन्होंने शोर किया है तो मुझे भी अंदाज़ा हुआ है कि किसी मुश्किल में है। अब भी इनका गुस्सा कम नहीं हो रहा है इनका, और अब भी शोर किए जा रहे हैं। अब कहीं जाके ये उड़े हैं। कुदरती दरख्तों पे इनके बने हुए घोंसले इनका कुल सरमाया होता है। ये अपने घोंसलों की हिफाजत के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं और ख़तरे का पूरा मुकाबला करते हैं। इसलिए आप भी दरख्त लगाएं ताकि परिंदों का मस्कन बन सके, खूबसूरत आवाज़ें आ सकें, माहौल खुशगवार हो और ऑक्सीजन मुहैया हो। इतनी सारी चीज़ों का इम्तज़ाज माहौल को बहुत खूबसूरत बना देता है। रंगारंग के परिंदों की, हर तरह की बोलियों से माहौल बहुत खूबसूरत हो जाता है। अभी परिंदे भाग गए हैं, इसलिए उनकी आवाज़ें भी कम हो गई हैं। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।